दोस्तों अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। थैंक यू। तो देखिए ये कैट इस बर्ड को कैसे टच कर रही है, कितनी स्मूथली टच कर रही है और बर्ड एकदम फ्रीज हुई पड़ी है अपनी जगह से, बिल्कुल नहीं हिल रही। आपके हिसाब से कैट के माइंड में इस वक्त क्या चल रहा होगा, कमेंट में ज़रूर लिखें। Ready, set. तो आपने इतनी फास्ट जंपिंग पहले ही कभी देखी हो, कितनी फास्ट है जंपिंग, इतनी फास्ट है तो रनिंग कितनी फास्ट करता होगा, सोचो जरा। 10, अगर आपको स्टंट नहीं आते तो ये आपकी हेल्प करेगा और आपको स्टंट कराने में मदद करेगा। क्योंकि कैसे कोई स्टंट करा रहा है और बिना किसी चोट के। देखिए ये कौवे और एक कुत्ते की दोस्ती शायद आपने पहले कभी देखी हो। ये कौवा पूरे दिन इसको परेशान करता रहता है, आप जैसे कि वीडियो में देख सकते हैं। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, हम आपके लिए आगे नई नई ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। अभी चैनल की स्टार्टिंग है, अभी चैनल ग्रो कर रहा है, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। जब छोटे बच्चे ने आइसक्रीम पहली बार खाई तो उसको इससे प्यार हो गया एकदम। यहाँ पर वीडियो एंड होती है, प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़। थैंक यू।